मैं डॉक्टर विपुल पाटड़िया, कंसल्टिंग फिजिशियन प्रैक्टिसिंग एट अहमदाबाद सिंस लास्ट 30 ईयर्स। क्या आप जानते हैं कबूतरों की बीट यानी उसकी चरक यानी फीकल मैटर से आपके फेफड़े को नुकसान पहुंच सकता है। भारत में कई शहरों में कबूतरों का दिखना एक आम दृश्य है। ये दिखते हैं निर्दोष, लेकिन कबूतरों की बीट से संपर्क में आने से आपको हेल्थ के कहीं गंभीर खतरे हो सकते हैं। भारत में कबूतरों की बीट से संपर्क में आने से हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस के केसों में वृद्धि हुई है और ये आईएलडी यानी इंटरस्टिशियल लंग डिसीज होने का सबसे बड़ा दूसरा रीजन है और उसमें अधिकांश महिलाएं और गृहिणियों ग्रसित हुई है। कबूतरों की बीट में कुछ केमिकल और फंगस होती है, वो फेफड़े में एलर्जिक रिएक्शन पैदा करती है और उनसे हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस होता है। कबूतर की बीट जब सूख जाती है तब हवा में उड़ने लगती है और ये श्वासोश्वास के जरिए फेफड़े में पहुंचती है और हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस पैदा करती है। कबूतरों की बीट से संपर्क में आने से सामान्य सर्दी, खांसी, श्वासोश्वास की समस्या के उपरांत ब्रोंकाइटिस, हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस, इंटरस्टिशियल लंग डिसीज जैसी गंभीर बीमारियां हो सकती है और ये सीओपीडी और अस्थमा के पेशेंट की श्वासोश्वास की समस्याओं में बढ़ोतरी करती है। आईएलडी ग्रस्त पेशेंट के फेफड़ों की इलास्टिसिटी यानी लचक कम हो जाती है और उनके फेफड़ों की सांस की नलियों में सूजन आती है। इसकी वजह से उनको श्वास ग्रहण करने की क्षमता और उच्छ्वास बाहर निकालने की क्षमता कम हो जाती है। इसी वजह से उनको खुल के श्वास नहीं ले पाते और यही कारण से उनको बारी बारी और छोटे छोटे सांस लेने पड़ते हैं, यानी उनका रेस्पिरेटरी एक्सकर्शन सिकुड़ जाता है यानी कम हो जाता है। तो अब जाने आईएलडी और हाइपर सेंसिटिविटी न्यूमोनाइटिस से बचने के लिए क्या उपाय करें। सबसे पहले कबूतरों से संपर्क टालें। दूसरा, जहां कबूतरों का बसेरा है वहां सफाई सुनिश्चित करें और तीसरा, जब कबूतरों की बीट की सफाई करते हैं तभी वो समय मास्क पहनना अत्यंत आवश्यक है।